شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں ابھی تک ہم نے قرآن سنا تو یہ صاحب قرآن کے تعلق سے ہم سن رہے ہیں جن پر قرآن نازل ہوا ان کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں سن رہے ہیں ثواب کا کام ہے تو باہر جو بچے ہمارے ہیں نوجوان ہیں ان سے میں کہوں گا ذرا آواز دے لیں اللہ وہ بھی آپ کی نیکی میں لکھ دے تو ان تمام سے میری گزارش ہے ریکویسٹ ہے کہ وہ اندر آ جائیں اندر اللہ کی رحمت بٹ رہی ہے آپ باہر ہیں اچھا نہیں ہوگا نہیں یہی تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ لوگوں کو بازار میں دیکھا تو کہا کہ ارے تم لوگ یہاں ہو وہاں اللہ کے رسول میراث تقسیم ہو رہی اللہ کے رسول کی میراث تقسیم ہو رہی لوگ دوڑتے دوڑتے آئے بولا کہ وہاں تو مسجد میں کچھ نہیں ہے بولا کہ وہاں پڑھنا پڑھانا ہو رہا ہے سیکھنا سکھانا ہو رہا ہے یہی تو اللہ کے رسول کی میراث ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر نازل ہوں الرحیق المختوم یہ کتاب ہمارے ساتھ تھی شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی پیج نمبر 93 ہمارے ساتھ ہے یہ پوری کتاب 661 پیجز کی ہے ابھی 100 پیج بھی ہمارے ختم نہیں ہوئے لیکن یہ رمضان کا پانچواں دن ہے کوشش کریں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کا جو یہ ہے وہاں تک ہم چلیں اللہ کی مرضی کہ کتنا آپ لوگ ساتھ دیتے ہیں کتنا ہم اس کو پورا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کل کے درس میں جو باتیں ہمارے ساتھ تھی اس میں ہم نے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 15 سال کی جب پہنچی 15 سال ویسے بھی عمر ہوتی ہے لیکن 15 سال کی عمر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ فجار دیکھا جاہلیت کا زمانہ تھا جاہلیت کے زمانے میں ایسا ہوتا تھا کسی کی اونٹنی کسی کے کھیت میں چلی جاتی چر لیتی تو جنگ ہو جاتی اور جنگ 100-100 سال تک چلتی اور ہر جانے والا وصیت کر کے جاتا دیکھ ان سے ہماری لڑائی ہے تو بھی لڑتے رہنا لڑایا ہوتے رہتے تو ایک جنگ فجار جو جنگ حرمت والے مہینے میں ہوئی حرمت کی تقدیس بھی پامال ہوئی اور حرم میں ہوئی تو اسی لیے اس جنگ کا نام جنگ فجار پڑ گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ایک طرف اور دوسرے تین تین خاندان بڑھ گئے تھے تو اس جنگ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے بچوں کا کیا ہوتا ہے بڑے جیسے لے جاتے ہیں اسے چلے جاتے ہیں بچوں کو کچھ نہیں پتا بچوں نے کہہ دیا کہ ارے ان سے ہم لڑنا ہے بچے بھی لڑتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تیر اپنے چاچاؤں کو دے رہے تھے تیر مار رہے تھے تو یہ اپنے چاچاؤں کو تیر دے رہے تھے تو یہ جنگ فجار تھی اس کے بعد ایک اور چیز جو پیش آئی وہ حلف الفضول حلف الفضول اسی طرح یہ بھی جنگ ذی قعدہ کے مہینے میں پیش آئی یعنی چند قریش کے قبیلے بنی ہاشم بنی عبد المطلب بنی عبد العزہ بنی زہرہ بن کلاب بنی تیم بن مرہ یہ سارے کے سارے عبداللہ بن جدعان کے گھر جمع ہوئے عبداللہ بن جدعان نام اچھا ہے نہیں کیا نام عبداللہ پیارا نام ہے عبداللہ بن جدعان یہ کیا تھا جاہلیت کے زمانے کا حاتم تائی تھا لوگوں کو بڑا کھلاتا تھا آپ لوگ صرف کھاتے کی کھلاتے ہیں ہاں کھلاتے بھی کھاتے ماشاءاللہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو صرف ون وے جاتے ہیں ہاں میرے گھر کو آئے تو کیا لاتے میں آیا تو کیا دیتے تو ایسا نہیں تھا عبداللہ بن جدعان ایسا آدمی تھا جو بہت کھلاتا تھا اس کے کھلانے کا لوگ لکھتے ہیں اتنے بڑے بڑے دیکچے تھے سیڑھی ڈال کے چڑھنا پڑتا تھا دیکچے میں کچھ ڈالنا بولے تو سیڑھی ڈال کے چڑھنا کتنے بڑے دیکچے رہیں گے کیا کھلاتا رہے گا ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مرتبہ بڑا تعجب ہوا انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے نبی عبداللہ بن جدعان
लोगों को इतना खिलाता था, इतना अच्छे अच्छे काम करता था, क्या अल्लाह उसे कुछ देगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं। कभी उसने नहीं कहा रब्बि ग़फ़िरली ख़ती'अति यौमद्दीन। बड़ा खिलाता था, अल्लाह उसका बदला दुनिया में दे देगा। जो काफिर भी नेक काम करेगा अल्लाह उसका बदला क्या करेगा? दुनिया में दे देगा। आखिरत में कुछ नहीं होगा, आखिरत में कुछ नहीं होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कभी उसने नहीं कहा रब्बि ग़फ़िरली ख़ती'अति यौमद्दीन। अगर वो कह दिया होता तो ये सारे अच्छाइयाँ उसके काम आती। आप देखेंगे, मैं नंदी पाइप, मशहूर पाइप है, आपने कभी सुना होगा, आंध्रा में उसकी कंपनी नंदी पाइप। जितने मजदूर काम करते हैं दोपहर का खाना वही मेस में खाते हैं, इतना बड़ा, 4,000-5,000 मजदूर, फ्री खाना सारे लोग हर दिन। आप एक दिन खिलाएंगे, दो दिन खिलाएंगे, लेकिन हर दिन 4,000-5,000 मजदूर फ्री खाना खाते हैं, और वो भी बढ़िया खाना। तो काफिर बहुत काम करते हैं, लेकिन वही तौहीद का मामला है। तो कहते हैं अब्दुल्लाह बिन जदान के घर में जमा हुए, क्योंकि वो बड़ा उम्र में भी बड़ा था, शरीफ था, और आपस में उन्होंने एक मुआहदा किया कि मक्के में जो भी मजलूम आएगा उसका हम साथ देंगे। इसलिए कि मक्का ऐसा जगह था, बाहर से लोग माल लेकर आते थे, माल लेकर आते थे, मक्के में लोग खरीदते थे, खरीद कर कभी पैसा नहीं देते थे। अब ये जो बाहर से जो अजनबी आया वो बड़ा परेशान होता था कि कहाँ जाएं। अब वो पुलिस स्टेशन कोर्ट का ज़माना नहीं था, कहीं जाके दावा दायर करें, वो बड़ा परेशान होता कि मेरे पैसे कौन दिलाएगा। तो यहाँ भी इस केस में वही वैसे ही हुआ कि इस इज्तिमा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद थे। सारी बात का खुलासा यह है कि अगर माशरे में कोई ऐसा काम हो जिसको सारे मिलकर करते हों तो आप माशरे का साथ दें, सोसाइटी का साथ दें। कोई भी काम हो रहा है आप नहीं कहें नहीं मेरा घर मेरी मस्जिद, ऐसा आदमी को नहीं रहना चाहिए। हम ही दुनिया से क्या मतलब, हम ही दुनिया से क्या भी मतलब नहीं, हम अपने खौल में जिएंगे। खौल का माने अखरोट का खोल होता नहीं, उसके अंदर ही झकू जीते, ऐसा नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ऐसा मौका फिर आया तो मैं जाऊंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज हैं, मैं जो वहां मौजूद था लाल ऊंट से भी मुझे ज्यादा पसंद है, अगर इस्लाम में इस अहद व पैमान के लिए बुलाया जाता तो मैं लब्बैक कहता। तो आप समझ गए होंगे कि ये अग्रीमेंट ये क्यों करना पड़ा कि बाहर से जो लोग आते थे उनका साथ देने के लिए करना पड़ा, कभी किसी पर जुल्म हुआ तो सारे मिलकर साथ दें। उसके बाद जैसे हमने कल आपके सामने वादा किया था कि हर नौजवान को जस्तजू होती है, शौक होता है कि जाने कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजी रोटी कैसे चलती थी। रोजी रोटी का मसला हम सब की जिंदगी से वाबस्ता है, हम में से कोई ऐसा नहीं है जिसके लिए आसमान से मन्नो सलवा आता हो। किसी के लिए आता क्या भाई? हाँ, किसी के लिए मन्नो सलवा आता है? नहीं आता। तो लेकिन अल्लाह बरकत तो देते हैं, आप हरकत करें, बरकत कहाँ से होती है? अल्लाह की तरफ से होती है। हम घर बैठे रहें, लेकिन बहुत सारे लोगों ने कहा मैं काम करने बाहर जाता लेकिन ऐसा क्या कि परेशानी आ जाती, मैं घर को वापस आ जाता। अगर ऐसा अगर करता है तो मुश्किल है, लेकिन आदमी मेहनत करे। देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जवान हुए तो कोई खास मुअय्यन काम नहीं था, लेकिन ये तो खबर मशहूर है कि अल्लाह के नबी सल्लम बकरियां चराया करते थे, बकरी चराते थे। वो जमाने में वही था, बकरी चराना, ऊंट चराना, तिजारत करना, और कुछ काम नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बनी साद में थे तो वहां की बकरियां अल्लाह के नबी, बनी साद ट्राइब है, उस कबीले की बकरियां चराया करते थे, और मक्के में भी मक्के वालों की बकरियां चंद पैसों के इवज चराया करते थे। जैसे मैंने कहा कि मेहनत का कोई भी काम जिससे हलाल रोजी आती है आप करने में शर्माए नहीं, आप करें। हम हलाल तरीके से करते हैं, पैसा हमको मिलता है, चाहे वो पेपर डालना है, दूध का पॉकेट डालना है, कोई भी काम है आप मेहनत करें, पैसा आता है, इसमें ऐब की कोई बात नहीं। कोई यहाँ कोई ऐसा नहीं है, आप इस हिंदुस्तान के मालदारों को ले लीजिए जिसने अपनी शादी में करोड़ों रुपए खर्च किए, उसके बारे में क्या कहा, वो क्या करता था, पेट्रोल बंक पे काम करता था, नहीं
हाँ उसके बाप के ताल्लुक से, या उसे हमने सुना कि वो पेट्रोल बंक पे काम करता था, मामूली काम था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो रात इतनी बड़ी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात कहते हैं 25 साल की उम्र हुई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मालूम होता है कि 15 से 25 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई मुतय्यन काम नहीं था, जो भी काम मिलता कर देते थे। 25 साल की उम्र में खतीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा, मक्के की बहुत मशहूर शरीफ खानदानी औरत खतुमुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा, वो ज़माने में अपना माल सीरिया भेजती थी तिजारत के लिए, यानी वो अपना माल एक कंट्री से दूसरी कंट्री एक औरत भेजती थी। तो हम अपने मुसलमान ख़वातीन से कहती हैं कि आप सारा बोझ मर्द ही पर न डालें, अगर आपके पास कोई टैलेंट है, अगर आप कोई काम कर सकते हैं हिजाब में रहकर, अपने हुदूद में रहकर, इस्लामी शरीयत में रहकर, तो आप कर सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कितनी ऐसी ख़वातीन थी जो इत्र का कारोबार करती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खातून का नाम अत्तारा, अल्लाह के नबी के ज़माने में अल्लाह के नबी उनसे इत्र खरीदते थे। तो कहते हैं उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा माल तिजारत लेकर उनका माल लिया। उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि आप मेरा माल ले जाएं, मुल्क शाम ले जाकर तिजारत करें। मुजारबत, मुजारबत का माना है माल एक आदमी का, मेहनत दूसरा करेगा, उसे दोनों को हिस्सा मिलेगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी हो गए और कहते हैं कि चूँकि पूरा कबीला ही ताजिर पेशा था, उम्मुल मोमिनीन उनके जो नौकर था मैसरा, उसका नाम क्या था, मैसरा, उस नौकर के साथ मुल्क शाम गए और काफ़ी फ़ायदा हुआ, बहुत पैसा मिला। और आपको मालूम है कि सफ़र में आदमी पहचाना जाता है, अभी मैं अच्छा हूँ आप अच्छे हैं, हमारी अच्छाई कब जाहिर होगी, जब हम कोई ट्रैवल करें, आप मुझे पहचानेंगे मैं आपको पहचानूंगा। इसीलिए कहते हैं आदमी में बस को देख, सुनना घस को देख। आप सोना घसेंगे तो मालूम होगा कि वो सोना है कि लोहा है, पित्तल है। आदमी में जब बस के देखेंगे तो मालूम होगा कि इनो खरे हैं कि खोटे हैं। ऊपर से मैं भी अच्छा हूं, आप भी अच्छे, मेरे कपड़े अच्छे हैं, आप भी अच्छे हैं, लेकिन हम एक दूसरे से मुआमला करेंगे, कुछ पैसे आप मुझे देंगे, मैं कुछ पैसे आपको दूंगा, एक दो दिन हम साथ रहेंगे तो पता चलेगा कि हम कितने ऊपर हैं कितने नीचे हैं। तो कहते हैं कि मैसरा, उसने जब सफर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, सफर में लोग बाहर पड़ जाते हैं, तो सफर में देखा खुश अखलाक, लोगों से बात करने का तरीका, लोगों से मिलने का तरीका, बड़ा खुश हुआ। वो सारी बातें उसने आकर उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बतलाया कि मोहम्मद इतने अच्छे आदमी हैं, लोगों से ऐसे मिलते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके अखलाक हसना का तज़किरा किया, सारी बातों का तज़किरा किया। तो उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा कि माल में अल्लाह ताला ने बरकत दी है और अमानत भी है, जितना माल ले गए हैं खूब तिजारत किया है, और इतनी बरकत इससे पहले उम्मुल मोमिनीन ने कभी नहीं देखा था। और लोगों से जैसे मिले, शीरी अखलाक, मीठी गुफ्तगू और बुलंद पाया किरदार और सच्चाई जबान पर और अमानतदारा तरीके, इस पर उम्मुल मोमिनीन बड़ी मुतमईन हुई, बोला कि एक कैसा नौजवान है, इसके अखलाक कैसे हैं। तो उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लगा कि ये मेरा गुमगश्ता मोती है, ये वो मेरा मोती है जो गुम हो गया था, अब मिल गया है। उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेवा थी, उससे पहले उनकी दो शोहर गुजर चुके थे, तो बेवा थी, तो उनको लगा कि उनका मोती है। तो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बड़े बड़े सरदारों ने उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शादी का पैगाम दिया, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। तो उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने दिल की बात अपनी एक सहेली नफीसा से कही, नफीसा नाम उनका था, बताया कि मेरी ख्वाहिश है कि ऐसे नौजवान से मैं शादी करूं। आप समझते हैं कि ये सारे अहकाम इस्लाम से पहले के हैं। अब अगर कोई कहता है कि इससे मालूम होता है कि औरत
अपनी ख्वाहिश का इजहार कर सकती है, किसी लड़के से शादी करना है तो वो किसी लड़के को पैगाम भेज सकती है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। लेकिन ये कब की बात है? इस्लाम से पहले की बात है। इस्लाम ये कहता है कि अगर औरत किसी मर्द के अखलाक से मुतासिर है, उससे शादी करना चाहती है तो वो उसके औलिया से कहेगी। इसी तरह लड़का लड़की के औलिया से कहेगा, वली गार्डियन जो भी उसके जिम्मेदार हैं, बाप है, चाचा है, दादा है। लड़की का गार्डियन कौन बनता है? बाप नहीं तो चाचा नहीं तो दादा, हम लोग पहले कह चुके हैं। आप देखिए, नफीसा से कहा तो नफीसा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर बात किया कि उम्मुल मोमिनीन खतीजा की ऐसी ख्वाहिश है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा से गुफ्तगू किया, हाँ खुद भी फैसला नहीं लिए चूंकि वो कहते हैं। तो शादी तय हो गई, निकाह में बनी हाशिम और बहुत सारे सरदार शरीक थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहर में 20 ऊंट दिए। कितने कैमल? 20 कैमल मेहर में। हाँ तो ये भी जाहिलियत के लोगों को इतना एहसास था। आजकल मेहर बड़ा अजीब है, किस्से कहानियां उसमें हम जाना नहीं चाहते ताकि ये कहानी हमारी, ये किस्सा हमारे साथ टाइम खत्म ना हो जाए। कहते हैं कि 20 ऊंट दिए। उस वक्त उम्मुल मोमिनीन खतीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र 40 साल थी। आप गौर कर सकते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल, जिस औरत से शादी कर रहे हैं उनकी उम्र कितनी? 40 साल। हाँ 40 साल। लोगों ने किताबें लिखी, काफिरों ने, अहमकों ने, जालिमों ने, फासिकों ने किताबें लिखी। रंगीला रसूल, क्या किताब लिखा? रंगीला रसूल। हाँ अल्लाह ताला उसको उसका बदला दे। अल्लाह के नबी सल्लम अगर शादी करना चाहते थे तो 40 साल की औरत से क्यों शादी करते? हाँ अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत की। और जिस औरत से शादी की अल्लाह के नबी ने, जब तक उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जिंदा रही, कभी किसी औरत से शादी नहीं किया। जब तक वो जिंदा रही किसी औरत से शादी नहीं किया। और सिवाय इब्राहिम के, सिवाय इब्राहिम के सारे बच्चे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन्हीं से पैदा हुए, उम्मुल मोमिनीन खतीजा से। और लोग जिंदगी में बीवी से बड़ा प्यार करते हैं, लेकिन मरने के बाद भी अल्लाह के नबी ने इनको याद रखा। जब भी कोई जानवर जबा होता फौरन गोश्त की बोटियां अलग करते, बोलते ये ले जा को खतीजा की, वो दोस्त को दो, वो सहेली को दो, सारे लोगों को भेजते। जो बीवियां उस वक्त थी उम्मुल मोमिनीन आयशा, वो बर्दाश्त नहीं करती, बोलते अल्लाह के रसूल कब भी वो बुढ़ी को याद करते रहते हैं। तो अल्लाह के नबी ने क्या कहा? अरे खतीजा के बारे में ऐसी बातें मत कहो, खतीजा वो औरत है जिसने अपना माल अल्लाह के दीन के लिए खर्च किया, खतीजा वो औरत है जिसके लिए अल्लाह ने सलाम भेजा, खतीजा वो औरत है जिससे अल्लाह ने मुझे औलाद दी। तो खतीजा के बारे में कोई बात ना कहो। देखा आपने, इतना ही नहीं, एक जमाने के बाद अल्लाह के नबी सल्लम खेमे में है, टेंट में है, किसी जंग का मौका है। एक औरत इजाजत लेती है मुलाकात की, बोला कि आने दो। आकर उसने दरवाजे पर दौर से पुकारा कि मैं अंदर आऊं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज आई बिल्कुल अपनी बीवी उम्मुल मोमिनीन खतीजा जैसी, लेकिन पहचान गए कि वो खतीजा तो नहीं है लेकिन खतीजा की बहन हाला है। कहा हाला, हाला बिनते खुवैलिद, ये हाला आ गई है। और बड़ी इससे बिठाया, यानी बीवी की बहन, बड़े इससे बिठाया, इस्तकबाल किया। तो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खातून उम्मुल मोमिनीन खतीजा रदी अल्लाहु अन्हा वफात तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई दूसरी शादी नहीं की। ये जालिम, ये फासिक जो कुछ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं बिल्कुल गलत है। खासकर नौजवानों को इसका इल्म होना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कुरान जैसे हैं। एक औरत आती है मुसाफा करना चाहती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफा नहीं किया। कभी ऐसे मौके होते हैं, अचानक हम भी ये हो जाते हैं, खानदान की कोई औरत फौरन हाथ बढ़ा देती है, हाँ हम अनजाने में अगर हाथ बढ़ा देते हैं तो अल्लाह के नबी की हदीस को याद करना चाहिए। अना ला उसाफिहन निसा, अल्लाह के नबी से फरमाया कि मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता, मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता।
مصافحہ کس سے آپ کر سکتے ہیں؟ آپ کی جو ایسی عورتیں جو آپ جن کے لیے آپ محرم ہیں. تو کہتے ہیں کہ جیسے میں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم بچپن میں جن کا انتقال ہوا, ان کے علاوہ ساری اولاد ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پیدا ہوئی. پہلے لڑکے تھے قاسم, جس کی وجہ سے آپ کی کنیت ابو القاسم بنی. ابو القاسم آپ کو کہا گیا, قاسم پہلے بیٹے. اس کے بعد پھر زینب, زینب, رقیہ, ام کلثوم, فاطمہ, عبداللہ, اتنے سارے بچے, اتنے سارے بچے قاسم جو اللہ کی ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پیدا ہوئے, زینب, رقیہ, ام کلثوم, فاطمہ, عبداللہ, چھ بچے, اور ابراہیم اگر ملائے تو سات, لیکن ابراہیم ان سے پیدا نہیں ہوئے. اور عبداللہ کا جو لقب تھا, ٹائٹل تھا, طیب, طاہر جیسے بولتے تھے. آپ کے سب بچے بچپن ہی میں انتقال کر گئے, جو لڑکے تھے, لڑکے کوئی بھی زندہ نہیں تھے. مطلب ابراہیم کا انتقال ہو گیا, عبداللہ کا انتقال ہو گیا, لیکن بچیوں میں سے ہر ایک نے اسلام کا زمانہ پایا. سارے مسلمان ہوئے, زینب, رقیہ, ام کلثوم, فاطمہ, اور بچیوں میں سے سارے کے سارے باپ نے جنازے کی نماز پڑھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. زینب کا انتقال, رقیہ, ام کلثوم, یہ سارے کے سارے سوائے فاطمہ کے. فاطمہ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے چار یا پانچ مہینے کے بعد ان کا انتقال ہوا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا معاملہ تھا. تو یہاں انہوں نے چھ ماہ لکھا ہے شیخ نے, الگ الگ باتیں ہیں, اور انہوں نے اس کا حوالہ بھی دیا ہے کہ چھ ماہ کیسے ہے. کہا کہ اس میں اختلاف ہے, میرے نزدیک جو راجح ہے اس کو میں نے یہاں لکھا ہے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چھ ماہ کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا. یہ تو تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیشت, کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روزی روٹی چلتی تھی شادی کے بعد. اس کے بعد ایک اور چیز جس کا انہوں نے ذکر کیا کہ کعبۃ اللہ وہ زمانے میں جو تھا, دیواروں کا چوکور عمارت کعبۃ اللہ تھی, بہت پرانا ہو گیا تھا. اب مکے کے لوگوں نے سوچا کہ اس کو ریکنسٹرکشن کیا جائے, کعبۃ اللہ کی تعمیر کی جائے. تو کہتے ہیں اس لیے ضرورت پڑی کرنے کی کہ دیواریں نیچے تھیں, کوئی بھی گھس جاتا تھا, اندر گھس کے چراتے تھے, جو چیزیں اندر کی ہوتی تھی چراتے تھے. لوگ مسجد میں بھی چوری کرتے ہیں, جگہ جگہ چوری کرتے ہیں. چور کو کیا معلوم مسجد ہے کہ کیا ہے, ہر جگہ چوری کرتے ہیں. کعبۃ اللہ میں بھی چوری ہوتی تھی, تو انہوں نے سوچا کہ چلو ایسا کریں, انہوں نے ایک مرتبہ کود کر خزانہ چورا لیا جو اندر تھا. تو کعبے کو جب بنانے کی بات آئی تو انہوں نے کہا کہ کعبے میں صرف حلال پیسہ استعمال کریں گے, اللہ کا گھر ہے, اس میں حرام پیسہ نہیں لگنا چاہیے. تو میں سارے ذمہ داروں سے بھی کہوں گا کہ آپ اللہ کے گھر کی جب بات آتی ہے تو سامنے والے کو دیکھیں کہ اس کی کمائی کیسے ہے, حلال ہے کہ حرام ہے. جیسے اس زمانے میں ان لوگوں نے کہا کہ اس میں بدکاری کرنے والی کی اجرت نہیں لی جائے گی. وہ زمانے میں بدکاری چلتی تھی, بدکاری کرتی تھی عورتیں, سود کی دولت نہیں لی جائے گی. کوئی وڈی لیتا ہے, وڈی دیتا ہے, وڈی کا پیسہ کعبۃ اللہ کے ریکنسٹرکشن میں نہیں لیا جائے گا. کسی کا ناحق لیا ہوا مال استعمال ہونے نہیں دیں گے. بہت سارے ہیں سو چوہے کھا کے بعد میں شریف بن جاتے ہیں, سوپ کو ڈوبا کو بعد میں کیا ہو جاتے ہیں, شریف بن جاتے ہیں. بولتا ایسا مال بھی ہم نہیں لیں گے اللہ تعالی کے گھر میں. لیکن اب مسئلہ یہ تھا کہ کعبۃ اللہ کو نیا بنانا ہے, لیکن پرانا کعبہ کون گرائے گا, بڑا مسئلہ. پرانا کعبہ گرانا, سب کو ڈر, میں پہلے گرایا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, یہ کینٹ میں گرایا تو کیا ہو جائے گا معلوم. تو اس کے واسطے قریش کا جو بوڑھا آدمی تھا ولید بن مغیرہ, ولید بن مغیرہ مخزومی, تو اس نے اچھا چلو پہلے میں جا کو میں گراتا ہوں, میں اچھا رہا تو تمہیں سب بھی کیا ہو جاؤ میرے ساتھ آؤ, کیا تو بھی مجھے ہو گیا ٹھیک ہے. بہت بڑا رسک اس نے لیا, اللہ کا گھر ہے. تو ولید بن مغیرہ مخزومی, تو اس نے پہلے ایک دیوار کا اینٹ نکالنا شروع کیا.
अब जब लोगों ने देखा कि उस पर कोई आफत नहीं आई है, क्या अभी हुआ नहीं, तो सब लोग आके एक एक ईंट निकालना शुरू किया। देखा आपने, तो कहते हैं जब ईंट निकाल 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 के इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो बेसमेंट डाला था वहां तक जब पहुंच गए, तो उन्होंने काबे को तामीर करना शुरू किया। हर हर कबीले ने अपना अपना हिस्सा मुकर्रर किया था, ये कबीला इतने ईंट, ये कबीला इतने ईंट, फिर सारों ने काबतुल्लाह बनाया। लेकिन एक जगह पहुंचकर इख्तिलाफ हो गया बहुत सारे, तो कभी हमारे अंदर भी हो जाता है। अब चार आदमी चार मुसल्ले लाते, मेरा मुसल्ला बिछना, तेरा, कितने मुसल्ले बिछाएंगे मस्जिद में? अरे भाई एक आदमी मुसल्ला डाला तो तुम्हें क्या दूसरा ले आओ, वाटर कूलर लाओ। अब घड़ा लाए, ये घड़ा रखेंगे, चार आदमी चार घड़ा ला रहे हैं तो कहाँ रखना उसको, अलग अलग टाइम बताता है कि चार घड़ा लाने, ये कितना टाइम बताऊंगा। तो ऐसी मामूली चीजें होती हैं, ऐसे घड़ाला लगाते हैं ये वाटशॉप के सर का दिखता, उन्हें नमाज पढ़ेगा नहीं टाइम देखते रहेगा। तो इसीलिए उलमा ने कहा कि काबे की तरफ यानी इस किबले की तरफ कुछ नहीं लगाना, यहां तक कि वाच भी, इसलिए कि नमाज में खड़ेगा तो उसे वो ब्लिंकिंग क्या होगा, उसे मशगूल करेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा घर आए, तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लम आए हैं, एक पर्दा लगाया, पर्दे में ऐसे गुलाब के फूल बोटे थे। अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा कि आयशा इस पर्दे को हटा दो, ये मुझे नमाज से गाफिल कर देता है, नमाज से गाफिल कर देता है। इसीलिए उलमा ने कहा कि कोई चीज आप इधर लगा सकते हैं, पीछे लगा सकते हैं, लेकिन क़िबले की तरफ कोई चीज नहीं रखना। ये फतवा है, मौलाना बैठे हैं वो बताएंगे आपको, अरबी में शेख इब्ने उसैमीन के फतवे हैं, आप उठा कर देख लीजिए शेख ने क्या फतवे लिखे हैं कि सामने की तरफ ऐसी चीज जो आदमी के होश हवास को लेती हो, वैसी चीज क़िबले की तरफ कुछ नहीं होना चाहिए। तो कहते हैं कि बात यह हुई कि जब सारी तामीर मुकम्मल हो गई, हजरे अस्वद उसको फिर उसकी जगह पर ले जाकर कौन रखेंगे? हर कबीले वाला बोलता कि मैं रखूंगा, बोलता कि नौबत यहां तक आ गई, आपने सुना होगा कि खून खराबा हो जाएगा, इतनी नौबत आई। तो अबू उमैया मखजूमी, तो उसने ये फैसला किया, जैसे आपने सुना होगा बचपन से हम पढ़ते आते हैं कि कल काबितुल्लाह में जो सबसे पहले दाखिल होगा वो, उसे हक होगा कि वो हजरे अस्वद ले जाकर रखे। तो पहले आने वाले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, आपने चादर मंगवाई, सारे लोगों से वहां उस पत्थर को रखा, और जब रखने की बात आई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से उसे उठाकर वहां रख दिया। इस तरह एक झगड़ा सारे का सारा खत्म हो गया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब लोगों ने देखा तो कहा कि मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अमानतदार है। लेकिन कभी आपने काबतुल्लाह उमरा जब आप जाते हैं हज पर जाते हैं तो आपने देखा होगा कि काबे में एक तरफ छोटी सी एक दीवार है, हतीम की दीवार, उसमें भी जो लोग जाके नमाज पढ़ते हैं वो कभी बंद रहता है, तो ये क्यों है? तो कहा कि ये हतीम है, जब उन्होंने बनाया तो पैसा खत्म हो गया, अब जितना पैसा था उसमें उन्होंने बना दिया, बाकी को दीवार बना के छोड़ दिया, जिसको हम हतीम कहते हैं, वो भी काबे का हिस्सा है, वो भी काबतुल्लाह का हिस्सा है, और वो वैसे रहे। अब एक आदमी सवाल करता, अच्छा भाई वो जमाने की बात, अभी तो सोना है, सोना बहता है, करोड़ों की दौलत है, अब क्यों पूरा नहीं कर लेते? तो यही बात एक जमाने में भी आई जब खुलफा थे, क्यों अब तो काबतुल्लाह हतीम को मिलाकर काबे ही नहीं बनाते? तो बोला उलमा ने कहा कि नहीं, वो अगर हर कोई उसे खिलवाड़ करेगा तो अल्लाह का घर एक खिलौना बन जाएगा, जिस हालत में हो उसे क्या करो उसी हालत में उसको रहने दो। तो उलमा ने उसको वैसे ही रखने का फतवा दिया है, उसे उसी हालत में छोड़ दिया गया। उसके बाद एक और चीज जिसका इन्होंने यहां जिक्र किया है, नबुवत से पहले आपके अखलाक कैसे थे, आपका सलूक कैसा था, उसका जिक्र किया है। इसको समझने से पहले आपको उस मुआशरे में जाना ज़रूरी होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाहिलियत के ज़माने में गाने गाए जाते थे, गानों की मजलिसें होती थी, शराब होती थी, ऐसे मुआशरे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे? तो कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब को कभी मुँह नहीं लगाया,
शराब को कभी मुंह नहीं लगाया। कहते हैं ला यक़बलुल्लाहु सरफ़ वअदला, तीन लोग ऐसे हैं जिनकी अल्लाह ना फ़र्ज़ कबूल करते हैं ना नफिल कबूल करते हैं। उनमें से तीन लोगों में से कौन कौन है? आक़ुन लिवालिदै, माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, माँ बाप को नाराज़ करके हम मस्जिद में आके बैठ जाएं, अल्लाह अल्लाह बला नहीं, माँ बाप को पहले राज़ी करो। हाँ वक़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह। आक़ुन लिवालिदै, दूसरा आदमी मुदमिन खमरिन, दूसरा आदमी वो जो हमेशा शराब की नशे में रहता है, शराब की नशे में, मुदमिन माने कंटिन्यूस, यानी जर्रा पियो तो चलता कि अरे जर्रा पियो ज्यादा पियो, रत्ती भी नहीं हत्ती भी नहीं, शराब तो शराब है। हाँ तो वो तो इस्लाम ने उसे हराम करार दिया है। तीसरा वो आदमी जो तकदीर का इनकार करता है, बोलता क्या भी नहीं, वे हमें क्या करे कि वो अल्लाह क्या भी लिखो रखें, हालांकि अल्लाह ताला ने लिख दिया है कतब अल्लाह मकादीर अल-खलाइक़ क़ब्ल 50 अल्फ सना, 50,000 साल पहले अल्लाह ने सारों की तकदीर लिख दी है। लेकिन क्या लिखी है किसी को नहीं पता, बस हमारा काम अमल करना है। तो अल्लाह के नबी सल्लम ने कभी शराब को मुंह नहीं लगाया, कभी आस्तानों का ज़बीहा नहीं खाया। आस्ताने बोले तो दरगाह, चबूतरे, झाड़ा, वह जो ज़बह करते नहीं, जैसे 11वीं की बिरयानी, 40वीं की बिरयानी, ये सारी चीज़ें अल्लाह के कुंडों का नियाज, जाफ़र के कुंडे, जाफ़र का फातिहा, इमाम जाफ़र की नियाज, ये सब चीज़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं खाई। हाँ तो कहते हैं ये सारी चीज़ें नहीं खाई। और बुतों के लिए मनाए जाने वाले त्यौहार, बुतों के नाम पर बड़े बड़े त्यौहार मनाए जाते थे, और मेले ठेलों में उर्स में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी शिरकत नहीं की। कभी ऐसा आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चरा रहे थे तो अपने दोस्त से कहा कि देख तू आज मेरी बकरियां देख लेना, मैं भी जाता हूँ, वहाँ कुछ बजाए जाते हैं, मैं भी जाके सुनता हूँ। लेकिन जब वहाँ पहुँचे तो अल्लाह ने आप पर नींद का गलबा कर दिया, अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत कर ली, और ये हदीसों में मौजूद है। तो कहते हैं अल्लाह ताला ने बड़ी लंबी ये बात इन्होंने कही है, मैंने जो बात बता दी है वो बस है। तो कहते हैं इसी तरह वो ज़माना था, सही बुखारी में हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि जब काबा तामीर किया गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अब्बास पत्थर ढो रहे थे काबा तामीर करने के लिए। हज़रत अब्बास ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, वो ज़रा बड़े थे, अपना तहबंद अपने कंधों पर रख लो, यानी अपनी लुंगी क्या करो कंधों पर डाल लो, पत्थर छुपेगा नहीं, तो पत्थर से हिफाजत रहेगी। तो हजरत, लेकिन जो ही आपने ऐसा किया, जाहिर है लुंगी ऊपर उठाएंगे तो नीचे का हिस्सा खुल जाएगा, तो आप पर बेहोशी तारी होगी, आप गिर गए, आप गिर गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक रिवायत के अल्फाज हैं कि इसके बाद आपकी शर्मगाह कभी नहीं देखी गई। तो जाहिलियत का जमाना था, वो आयब नहीं समझा जाता था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी कौम में फाजिलाना अखलाक और करीमाना आदात के लिहाज से मुमताज थे, आपकी कौम ने आपका नाम अमीन रख दिया था, इतने अमानतदार थे, हॉनस्ट थे, आपका नाम अमीन रख दिया था, आपके अंदर अच्छी आदतें थी। और जैसा कि बीवी आपकी उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा गवाही देती हैं कि आप कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं, बेवाओं ज़ईफ़ों का ख्याल रखते हैं, खाली हाथ लोगों का बंदोबस्त कर देते हैं, मेहमान की मेहमान नवाजी कर देते हैं, और लोगों की मुसीबतों में उनका साथ देते हैं। ये कौन किसके हक में कह रही? बीवी अपने शोहर के हक में कह रही। आप अपने बीवियों से पूछें कि आपके बारे में क्या फीडबैक देते हैं। हाँ कोई पूछते क्या मोहतरमा से? कभी पूछते हैं? आपने पूछा है? पूछना चाहिए। आप अपनी बीवी से पूछें कि मैं कैसा आदमी हूं, इसलिए कि बीवी जितना आपको पहचानती कोई नहीं पहचानेगा, इसलिए कि आपको अंदर की बात की उसे खबर है, बाहर आप कैसे वो हम जानते हैं। बाहर तो सब शरीफ है, मैं भी शरीफ हूँ, आप शरीफ, लेकिन ज्यादा भी नहीं पूछना चाहिए, ज्यादा भी नहीं। जैसे उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में उस आदमी ने कहा था
देखो अल्लाह को गवाह बना के बोलता हूँ, तुम्हें मेरे से मोहब्बत करते कि नहीं करते, मैं तुम्हारा शोहर हूँ, दिल से चाहते कि नहीं चाहते, एक बार पूछे, दो बार पूछे, ज्यादा पूछे तो बीवी क्या बोली, अजी तुम्हें इतना पूछते हैं तो मैं बोलिस डालती, देखो मैं दिल से तुम्हारा चाहती नहीं बोला। देखा गलती किसकी है, तो ज्यादा इतना भी नहीं पूछना है, इतना भी नहीं पूछना है, लेकिन हमारा आप देख कर पूछे आपका सलूक अपनी बीवी के साथ कैसे, आप कैसे सलूक करते हैं, आपको पता चल जाएगा। अल्लाह के नबी की बीवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा कह रही हैं, आपके अखलाक की गवाही दे रही हैं। इंशाअल्लाह कल हमारे साथ एक नई बात के साथ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह की तरफ से वही आती है, कैसे आती है, ये कब आती है, उस वक्त क्या कैफियत होती है। एक मुलाकात है जमीनी मखलूक की फरिश्तों के सरदार के साथ, कैसी मुलाकात हो, जिब्रील की ताजदार मदीना के साथ, नबी आखिर जमा के साथ जिब्रील मुलाकात कर रहे हैं, वो कैसा मुबारक मुलाकात होगी, कैसा अनोखा एक तजुर्बा होगा, अल्लाह के नबी की क्या जज्बात होंगे। ऐसा फरिश्ता जिसकी 600 पर हैं, 600 पर हैं फरिश्तों का सरदार है, वो पैगाम लेकर अल्लाह के नबी के पास आ रहा है, उसकी गुफ्तगू इंशाअल्लाह कल के दर्स में हमारे साथ रहेगी। अल्लाह इन लम्हात को हमारे लिए खैर और बरकत बनाए। अल्लाह हम सबको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत कुबरा हम सबको अता फरमाए, हौज कौसर का पानी हम सबको अता फरमाए। आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।